वकील होने के साथ साथ, और इसकी आप देखो सिक्रेसी होती है। मैंने 28 साल अजीज मैंने सूदिया गुजारा, मैंने वहाँ देखा हर किस्म के हालात देखे, अच्छाई बुराई हर किस्म के तहकीकात करते हैं वहाँ के अदारे। वो पूछते हैं कि इसका बैकग्राउंड क्या है, इसकी तहकीकात की जाए। तो मेरा ख्याल है अगर 100 वकीलों से आप पूछेंगे कि ये कैसा आदमी है, तो मेरा ख्याल है 40 तो ये कहेंगे कि जैसा हरामी है ही नहीं, इतना बड़ा फरारी और इतना हरामी। तो आप कैसे फिर इनके चुंगल में फंस गए? जी, आप कैसे इनके चुंगल में फंस गए? मैं इसके चुंगल में ऐसे फंसा कि जब सुप्रीम कोर्ट से फैसला हुआ, मैं अच्छा मेरे साथ एक और ट्रेजेडी हुई जो मेरे सूदियों से ही था। तो मेरा वहाँ एक्सीडेंट होकर मेरी कमर टूट गई, जो अभी भी मुझे ये पसीना आपने देखा होगा, तो मैं सीढ़ियाँ नहीं चढ़ सकता हूँ। तो मेरी कमर टूटी, मैं घर आ गया, मैं 5 साल हो गए मुझे घर पे। तो मैं ये केस जब मेरे खिलाफ हुआ, सुप्रीम कोर्ट से फैसला हो गया उनके हक में, वो ये अजीमुल्ला निज़ामुद्दीन साहब नदूची के हैं, उनके हक में भी तकरीबन 65 करोड़ का रकबा उनके हक में फैसला हो गया। फैसले के बाद